हेलो डियर स्टूडेंट, वेलकम टू माय चैनल। हम डिस्कस कर रहे हैं जनरल साइंस, जिनके ये क्वेश्चन जो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम है, जैसे रेलवे, एसएससी या अदर कोई कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम, जिसमें अक्सर ये पूछे जाते हैं और ये बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है। तो ये क्वेश्चन है, द करेक्ट वैल्यू ऑफ 0 डिग्री सेल्सियस ऑन द केल्विन स्केल इज ऑप्शन ए 273.15 केल्विन, बी 272.85 केल्विन, सी 273 केल्विन एंड डी नन ऑफ दिस। तो जो करेक्ट वैल्यू है वो केल्विन स्केल पे एट 0 डिग्री सेल्सियस पे कितना होता है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए 273.15 केल्विन, यानी कि 273.15 केल्विन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द डिग्री ऑफ फ्रीडम ऑफ ए ट्राइएटॉमिक गैस आर। तो जो डिग्री ऑफ फ्रीडम है वो ट्राइएटॉमिक गैस का कितना होता है। तो इसका सही आंसर है डी, आंसर जो है 6। जो डिग्री ऑफ फ्रीडम फॉर ट्राइएटॉमिक गैस वो 6 होता है। ठीक है, ये डिग्री ऑफ फ्रीडम है, ये नंबर ऑफ इंडिपेंडेंट वेरिएबल है जो किसी भी मतलब प्रॉपर्टी को लोकेट करने के लिए किया जाता है, तो इसे ही डिग्री ऑफ फ्रीडम कहते हैं। तो जो ट्राइएटॉमिक गैस का डिग्री ऑफ फ्रीडम है वो 6 होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साउंड एनर्जी कन्वर्टेड इनटू इलेक्ट्रिकल एनर्जी बाय। जो साउंड एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में किसके द्वारा कन्वर्ट किया जाता है। तो ऑप्शन है ए माइक्रोफोन, बी लाउड स्पीकर, सी सोनोमीटर एंड डी ईयरफोन। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, माइक्रोफोन के द्वारा साउंड एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाई टेम्परेचर इज मेजर्ड बाय ए मरकरी थर्मोमीटर, बी गैस थर्मोमीटर, सी पायरोमीटर एंड डी स्फेग्मोमीटर में। तो हाई टेम्परेचर को किससे मेजर किया जाता है। तो इसका आंसर है ऑप्शन सी, पायरोमीटर के द्वारा हाई टेम्परेचर को मेजर किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द एरिया अंडर ए स्पीड टाइम ग्राफ इज रिप्रेजेंटेड इन ए यूनिट ऑफ। जो स्पीड टाइम ग्राफ का एरिया है वो यूनिट में किसके द्वारा रिप्रेजेंट किया जाता है। तो ए मीटर, बी मीटर स्क्वायर, सी मीटर पर क्यू एंड डी 1/मीटर, यानी कि मीटर टू द पावर -1। इसका सही आंसर है ए, जो एरिया अंडर स्पीड टाइप ग्राफ है उसको मीटर में रिप्रेजेंट किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इन सर्कुलर मोशन द डायरेक्शन। जो सर्कुलर मोशन का डायरेक्शन क्या होता है। तो ए डायरेक्शन ऑफ मोशन इज फिक्स्ड, बी डायरेक्शन ऑफ मोशन चेंजेस कंटिन्यूसली एंड सी जो एक्सेलरेशन इसमें कांस्टेंट हो सकता है, डी वेलोसिटी इज कांस्टेंट। तो ये चार ऑप्शन में कौन सा ऑप्शन सही है। तो सर्कुलर मोशन जो होता है उसमें जो डायरेक्शन है अगर लगातार चेंज होते रहता है तभी वो सर्कुलर है, इसलिए ये ऑप्शन बी करेक्ट होगा, डायरेक्शन ऑफ मोशन चेंजेस कंटिन्यूसली। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्हेन आइस इज कन्वर्टेड इनटू वाटर देन ए हीट इज एब्जॉर्ब्ड, हीट रिलीज्ड, टेम्परेचर इंक्रीजेज, डी टेम्परेचर डिक्रीजेज। जब आइस जो है वाटर में कन्वर्ट होता है तो उससे हीट निकलता है या हीट जुड़ता है, या फिर टेम्परेचर इंक्रीज होता है या बढ़ता है। तो इसका सही आंसर है ए, उसमें जो है हीट जुड़ता है, यानी कि वह हीट को एब्जॉर्ब करता है जब आइस जो है वाटर में कन्वर्ट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन इज पॉसिबल इन। तो लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन किस में पॉसिबल है, ए सॉलिड्स, बी लिक्विड्स, सी गैसेस, डी ऑल ऑफ दिस। तो लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन जो है वो होता है चेंज इन लेंथ बाय ओरिजिनल लेंथ, यानी कि जो है चेंज जो लेंथ है पर यूनिट चेंज होता है उसी को लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन कहते हैं। तो ये लेंथ किस में होता है, सॉलिड में। तो इसका ऑप्शन ए सही आंसर होगा, सॉलिड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द स्टडी ऑफ फ्लावर्स इज नॉन एज। तो इसका ऑप्शन है फ्रेनोलॉजी, बी है एंथोलॉजी, सी है पेलिनोलॉजी एंड डी है पोमोलॉजी।
तो जो फूलों का अध्ययन है वो क्या कहलाता है? तो इसका आंसर होगा बी, एंथोलॉजी। जो फूलों का अध्ययन है वो एंथोलॉजी कहलाता है, ठीक है। और जो फलों का अध्ययन है वो ऑप्शन डी, पोमोलॉजी कहलाता है। तो इसमें फूलों का अध्ययन पूछ रहा है, तो इसलिए इसका आंसर होगा बी, एंथोलॉजी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द मैग्नेट यूज्ड इन इलेक्ट्रिक बेल इज, जो है इलेक्ट्रिक बेल में मैग्नेट को कौन सा मैग्नेट यूज किया जाता है? तो ऑप्शन ए टेम्पोररी मैग्नेट, बी परमानेंट मैग्नेट, सी बार मैग्नेट एंड डी नन ऑफ दीज। तो जो इलेक्ट्रिक बेल में है वो टेम्पोररी मैग्नेट यूज किया जाता है, ठीक है। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए, टेम्पोररी मैग्नेट। तो ये हैं कुछ VVI क्वेश्चन जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम में अक्सर पूछे जाते हैं, ठीक है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कीजिएगा मोर अपडेटेड वीडियो के लिए, ठीक है। तब तक के लिए बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग।